अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज हम बात करेंगे हेल्थ के हवाले से तिब्ब नबवी के अंदर और इसी तरह हर्बल यानी जड़ी बूटियों से इलाज। इंसानी सेहत बड़ी कीमती होती है जी, और उसके लिए इंसान बड़ी कोशिशें करता है और अपनी सेहत को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ़ टोटकों को भी इस्तेमाल करता है, मुख्तलिफ़ नुस्ख़ों को भी आज़माता है। आज हम बात करेंगे दमे के हवाले से, एलर्जी के हवाले से, खांसी नज़ले के हवाले से। जिन लोगों को दमे की बीमारी हो, सांस की बीमारी हो, एलर्जी हो, उनको क्या करना चाहिए? ये एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर इंसान बड़ा बेबस हो जाता है और सांस भी उखड़ता है, खांसी यानी बेहद उसको आती है। तो ऐसे मौके के ऊपर एक तो परहेज़ करें, ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, आइसक्रीम्स वगैरह और कुछ भी इस तरह का ठंडा पानी और चावल से भी बचने की कोशिश करें। ये वो चीज़ें हैं कि जिनसे आपकी बीमारी मज़ीद बढ़ सकती है। लिहाजा जो दमे का पेशेंट हो, खांसी का पेशेंट हो, एलर्जी का पेशेंट हो, उसको ठंडा पानी, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, चावल, ये सब कुछ बिल्कुल छोड़ देना चाहिए। ग्रीन टी का इस्तेमाल करें, कहवे का इस्तेमाल करें, शहद का इस्तेमाल करें और इसी तरह से जो नुस्ख़ा मैं आपको बता रहा हूँ, 2 नुस्खे उसको कोशिश करें बनाएं और बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। एक तो जनाब एक बूटी आती है कस्तेशीरी, उसको बारीक पिसवा लीजिए। पिसी हुई भी मिलती है, अगर कोई एतबार का रिलायबल कोई बंदा है, कोई पंसारी, तो उससे आप पिसी हुई भी ले सकते हैं, पाउडर भी ले सकते हैं। वगरना इसको पिसवा लें अपने सामने, ज़्यादा अच्छा होगा। कस्तेशीरी तकरीबन कोई आप 20 से 25 ग्राम ले लें और शहद आप ले लें कोई 125 ग्राम यानी आधा पाव। उसके अंदर ये पाउडर आप मिक्स कर लीजिए शहद के अंदर और इसको ये पेस्ट बन जाएगा। इस पेस्ट को उठा के आपने रख देना है और 1 टीस्पून सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपने एक चाय का चम्मच ये कस्तेशीरी वाला शहद जो मैंने आपको बताया ये मिला लीजिएगा। पेस्ट बन जाएगा, बड़ा लजीज होता है, ये आप इस्तेमाल करें। दमा हो, खांसी हो, इन सब चीज़ों के अंदर ये बेहतरीन चीज़ है। इसी तरह अगर आपको लगता है कि खांसी का अटैक हो जाता है रात सोते वक्त या किसी टाइम दिन के अंदर, तो उस वक्त भी आप एक काम कर सकते हैं, वो ये कि तकरीबन 20 दाने बादाम ले लीजिए और तकरीबन 100 ग्राम के करीब आप शहद ले लीजिए। 20 ग्राम बादाम को आप बारीक पीस लीजिए, पाउडर बना लीजिए, 100 ग्राम शहद के अंदर उसको डाल दीजिए, थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर लीजिए। ये भी एक पेस्ट बन जाएगा। जब भी खांसी का दौरा उठे तो ऐसे मरीज़ को फौरी तौर पे चम्मच भर के दे दीजिए और उसको आहिस्ता आहिस्ता से खाएं, यानी पूरा चम्मच यकदम नहीं लेके जाना है, उसको आहिस्ता आहिस्ता से उसको अपने हलक से उतारना है। ये भी दमे के मरीज़ के लिए, खांसी के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तीसरी चीज़ आप यूँ भी कर सकते हैं कि एक सफ़ेद देसी प्याज ले लीजिए और उसके अंदर, उसके साइड्स में, उसके बीच में, पूरी प्याज के ऊपर 41 दाने लौंग के आप जो है ना वो आप उसमें पेवस्त कर दीजिए, प्रो दीजिए और उस प्याज को आप खुले आसमान के नीचे छोड़ दीजिए रात भर। सुबह उठिए, वो लौंग जो है वो निकाल के रख दीजिए या इस्तेमाल में जिस तरह आपने लेना हो वो ले लीजिएगा बाद में। उस प्याज को धोने के बाद आप सलाद के तौर पे पूरा दिन इस्तेमाल कीजिए। ये अमल आप मुस्तकिल रखिए, 10, 15, 20 दिन आप इस अमल को करके देखिए, दमे का मरीज़ इंशाअल्लाह शिफा याब होगा। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें थी जो आपसे शेयर की, आप इन चीज़ों पर अमल कीजिए। इंशाअल्लाह इन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको सेहत अता फरमाएगा, दमे का मरीज़ सेहतमंद हो जाएगा, खांसी इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगी, खुश्क हो या बलगमी हो। अल्लाह करीम आपको सेहत याबी अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।